also, we have Dr. Rita Sahu here. Wake up! Good job! Netflix and chill. Netflix and chill, ये काफी cool लगता है, cool sound करता है, हाँ कि नहीं? हमारे like teenage में and 20s में parties, night, club. So ये काफी common हो चुका है and हर कोई इसको experience करना है. But what are the side effects? And how it is affecting us? And I mean positive and negative way, दोनों में. Doctor will be highlighting here. Okay. Yeah. So we'll start with the definitely the positive side. It definitely affects your आपका जैसे ही we have gotten into this norm of you know digital social media and all. So everybody wants to have that lifestyle. Everybody wants to you know show off कि वो कहाँ पर गए थे या कहाँ ये किए. That is fine. Definitely आपके आपका stress level and mental health के लिए वो जरूरी हो गया है आजकल. But simultaneously it is definitely affecting you in a harmful way because jaise agar aap continuous laptop pe ho ya continuous aap tv dekh rahe ho to wo time pe aap posture pe utna dhyan nahi dete jaise aap straight baithna ya ek jaise ergonomically maintain chairs and all utna koi dhyan nahi deta you are just chilling mostly on bean bags or on sofas so it definitely affects your posture in a lot of ways इसमें पोस्चर्स में भी बहुत सारे पोस्चर्स हैं जो अलग अलग वे में इफेक्ट होते हैं जैसे वन इज वे बैक पोस्चर विच इज वेरी कॉमनली सीन इन पीपल हु सिट ऑन सोफास इन कंटिन्यूस आवर्स तो वे बैक पोस्चर विल डेफिनेटली इफेक्ट योर लो बैक रीजन जिसमें आपका जैसे हम लोग मैंने पहले एक्सप्लेन किया था लो बैक कि इसमें आपका कर्व होना चाहिए टुवर्ड्स योर आउटवर्ड्स लाइक एस दिस वे इट शुड बी टुवर्ड्स योर आउटवर्ड्स दिस इज योर लैटरल व्यू ऑफ द स्पाइन इन लो बैक रीजन बट वहां पर कैसे होता है इट गोज इन मोर स्ट्रेट एंड मोर स्लैंटिंग वे तो इट डेफिनेटली इफेक्ट्स योर लो बैक रीजन जिससे मसल्स बहुत ज्यादा स्ट्रेच्ड पोजिशन पे आ जाते हैं एंड जैसे जैसे मसल्स स्ट्रेच्ड होंगे उतने ही ज्यादा उनकी फ्लेक्सिबिलिटी कम होने लगेगी शॉर्ट वो लेंथन पोजिशन पे एंड शॉर्टन पोजिशन पे इफेक्ट होगा जो डेफिनेटली आपके मस्क्यूलर डिफरेंसेस की वजह से it will keep affecting your bones and your curvature aur jaise jaise aapka curvature ruin hone laga of course aapki full body weight aapke low back pe aane hi wali hai and whenever you try to lift some weight and all that is the time when you challenge your back the most so wo challenges ke time pe definitely you might suffer from some of the other injuries which I have very much seen in my patients also जो जिम में ऑल न्यूली स्टार्ट करते हैं दे स्टार्ट लिफ्टिंग वेट्स तब बहुत सारे इफेक्ट आपके लो बैक पे आता है डिपेंड्स आप कैसे उठा रहे हो उस पे भी तो व्हेन वो होता है तो उसमें स्लिप डिस्क होता है व्हेन यू स्टार्ट लिफ्टिंग अ लॉट ऑफ वेट यू नीड टू एंश्योर यू हैव टू हैव एन असिस्टेंस और अ ट्रेनर हु टेल्स यू कि आपको कैसे आपका पोस्चर रखना है वो टाइम पे अगर आपने डायरेक्टली सिर्फ डाउनवर्ड जाके उठाया it will affect your low back region a lot especially when you are already suffering from a sway back posture jisme already aapke muscles lengthen position those time pe weight uthane par it will directly all the forces your ground forces will definitely affect on your vertebra jo ek se dusre ki taraf slip ho jayenge aage ki taraf ek piche ki taraf jisme hum bolte hain spondylolisthesis wo majorly effect hota hai on your bones तो वो जब होगा आपको पूरे पैरों की तरफ tingling and numbness होना feel हो जाएगा and it is a very excruciating pain which is coming from it and उसके बाद में definitely your medical treatment and that would come into a picture so this is one of the example जिसमें I have explained कि low back के through आपका curvature loosened होने के through क्या क्या हो सकता है वैसे ही आपके और भी postures हैं this is one of then there is flat back posture जहाँ पर आपका thoracic spine जो lateral है ऐसा होना चाहिए straightened होता है जैसे वो straightened होगा जो आगे chest muscles है भी ज़्यादा stretch होने लगते हैं so आपने जो भी explain किया बहुत scary लगा मुझे तो like you just given one example and that like for a moment मैं भी सोचने लगा था अरे बाप रे इतना सारा problems वो भी हम
लोग ने एक चीज पे ध्यान नहीं दिया तो सो इट वॉज प्रेटी स्कैरी येस एंड ये इम्पोर्टेंट है वी आर यू आर नॉट टू स्केयर एनीवन हमें किसे डराना नहीं है हमें सबको बताना है कि सच्चाई ये है एंड हमें उस पर ध्यान देना चाहिए बहुत इम्पोर्टेंट है ये राइट दैट्स आर होल मोटिव या सो इन दैट स्टेटमेंट आई लाइक कि आई विल आस्क यू वन क्वेश्चन ऑन दैट ठीक है ना मेरा मेंटल फिटनेस है अच्छा ठीक है मेरा पोस्चर को खराब है तो क्या हो गया मेरा मेंटल फिटनेस तो अच्छा है हाउ विल यू टैकल दैट डेफिनेटली वो जो मेंटल हेल्थ आपने थ्रू योर सोशल मीडिया एंड जिससे अचीव किया है इट विल डेफिनेटली डिटेरियोरेट व्हेन यू स्टार्ट हैविंग सफरिंग फ्रॉम पेन बिकॉज पेन डेफिनेटली इट इज अ एक्यूट स्टेज लेकिन वो टाइम पीरियड बहुत बड़ा होता है बहुत लंबा टाइम पीरियड होता है जिसमें आप पेन सफर करते हो ये सब जो मैंने एक्सप्लेन किया ये बहुत शॉर्ट में ऐसा लग रहा है कि अरे इतना फटाफट इतनी सारी चीजें तो नहीं होने वाली बट जो सबसे ज्यादा टाइम स्पैन जैसे अगर अगर मैंने बोला कि एक साल में ऐसा होगा तो एक साल में एटलीस्ट 9 to 10 months आप सफर करोगे पेन से और वो पेन जो क्रिएट करता है साइकोसोमैटिक पेन जिसे हम लोग बोलते हैं वो साइकोलॉजिकली आपको इफेक्ट करेगा बिकॉज यू जस्ट इमेजिन हैविंग टिंगलिंग सेंसेशन ऑल थ्रू आउट द डे थ्रू आउट योर हैंड्स थ्रू आउट योर लेग्स व्हाट आर यू गोइंग टू डू हाउ इज इट ऑफ कोर्स इट विल अफेक्ट यू मेंटली आप सोचोगे कि ये क्या हो रहा है आई वांट टू गिव अप बिकॉज दैट्स व्हाट आई हैव ऑलवेज सेड It's due to a stage where they can't tolerate, they suffer a lot through it. And just because उन्होंने जिस टाइम पे उनको ध्यान देना चाहिए था उस टाइम पे नहीं इतनी छोटी सी चीज़ें